आ जाता है रे। वो वापस क्यों नहीं आ रहे? कहीं भाग तो नहीं गया वो? मेरे को तो लगता है उसके किडनी में हार्ट अटैक हो गया होगा, गिर गया होगा कहीं। मैं उसको उठा के लेके आता हूँ। तू वापस नहीं आया तो? अरे मैं कैसे भागेगा, काय को भागेगा, बाबू भैया है ना आपके पास। गिरवी क्या ये क्या मेरे को क्या गले का मंगलसूत्र समझे?